स्वागत करता हूं मैथ विद गौरव भारद्वाज में। तो जैसे कि आप जानते हैं कि आपका डिमांड पे हमने ज्योमेट्री का क्लास स्टार्ट किया, तो हेडिंग लगाइए ज्योमेट्री और कॉपी पेन निकाल के बैठिए, क्योंकि बहुत दिन हो चुका और आप लोग का कॉपी पेन बहुत दिन से नहीं निकला होगा। तो कॉपी पेन निकालिए ताकि मन लगे आपको। तो ज्योमेट्री में जो हम पढ़ेंगे, आप चाहे कभी पढ़े हो ना पढ़े उससे कोई दिक्कत नहीं है। हमने यहाँ पे जो हम स्टार्ट करने वाले हो काफ़ी बेसिक से स्टार्ट करने वाले हैं, और जो हम स्टार्ट करेंगे एकदम बेसिक, जो सबसे पहला टॉपिक होता है लाइंस एंड एंगल से। तो जो पहले हम बता दें कि ज्योमेट्री में आपको क्या क्या पढ़ना है। तो पहला तो आता है भाई लाइंस एंड एंगल, लाइंस एंड एंगल। रेखा और कोण, दूसरा देखिए लाइंस एंड एंगल से ज़्यादा सवाल नहीं पूछा जाता है, लेकिन मैक्सिमम टॉपिक इसी से कवर होता है, ठीक है। और बेसिक जो टर्म है, जो टर्मिनोलॉजी है, वह इसी टॉपिक से आएगा। जो आप एक तरह से बोल सकते हैं मैथ का जो व्याकरण है, जो लैंग्वेज आपका यूज होगा, वह इसी टॉपिक से कवर होगा। तो हम इसको जानेंगे। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है वह है ट्रायंगल, त्रिभुज। ट्रायंगल, त्रिभुज। देखो दोस्त, कॉपी पेन निकाल के बैठो ताकि थोड़ा मन लगे, क्योंकि ऐसे केवल मोबाइल से देख के पढ़ने से नहीं कुछ होगा। कॉपी पेन निकाल, क्योंकि ये वक्त जो आपको मिला है, इस वक्त का यूटिलाइज करिए ताकि आने वाले टाइम में इसका आप सही तरीका से इस्तेमाल कर पाएँ। तीसरा इसमें जो हम पढ़ेंगे, देखो ट्रायंगल में बहुत सारा चीज़ पढ़ेंगे, टाइप्स ऑफ ट्रायंगल, सेंटर ऑफ ट्रायंगल, ये बहुत लंबा टॉपिक है। और मेंसुरेशन एक ऐसे मेंसुरेशन, ज्योमेट्री के बाद जो टॉपिक आता है वो आता है मेंसुरेशन का। तो मेंसुरेशन आपका तभी क्लियर हो पाएगा जब आपका ज्योमेट्री सही होगा। और इसमें एक बहुत लंबा सेशन है और बहुत कुछ इसमें आता है, तो थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके हम एक एक चीज़ को कवर करने का कोशिश करेंगे। तो दूसरा आपका हो गया ट्रायंगल। तीसरा आपका आ गया, तीसरा आपका पढ़ेंगे क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल, चतुर्भुज। उसके बाद इसमें आएगा सर्कल। क्या आ जाएगा भाई? सर्कल आ जाएगा। सर्कल जिसको हम बोलते हैं वृत्त। उसके बाद इसमें हम पढ़ेंगे भाई पॉलीगन। देखो पॉलीगन दोनों चीज में पढ़ना है। एक तो आप मेंसुरेशन में भी पॉलीगन पढ़ोगे, पॉलीगन का मतलब बहुभुज। लिखते जाना, एकदम बेसिक से जीरो लेवल से स्टार्ट किए हुए हैं। कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको ये सारा बात आपको आता होगा, तो उससे कोई मतलब नहीं, आपको आता है नहीं आता है। जिनको आता है वो थोड़ा सा रिवीजन कर लें, जिनको नहीं आता है कॉपी पेन करके नोट डाउन करते चलें। उसके बाद पॉलीगन, और पॉलीगन जिसको बहुभुज बोलते हैं, पॉलीगन से भी बहुत सारा सवाल पूछा जाने लगा है, ठीक है। यहाँ तक कि एलडीसी के पेपर में, एमटीएस के पेपर में भी पॉलीगन, ऑक्टागन से सवाल पूछा गया था, तो उसको भी हम देखेंगे। तो ये पॉलीगन को हम दोनों चीज़ों में पढ़ेंगे, मेंसुरेशन में भी पढ़ेंगे और ज्योमेट्री में तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे। तो जो हम पहला टॉपिक स्टार्ट करेंगे वो आपका स्टार्ट होगा लाइंस एंड एंगल से। अब आप बोलोगे सर लाइंस एंड एंगल से सवाल नहीं देखने को मिलता है, लेकिन किसी भी चीज की पुख्ता जानकारी, यानी किसी भी चीज का गहन अध्ययन करने के लिए आपको उसके बेसिक का ज्ञान होना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक आपका बेसिक सही नहीं होगा तब तक आगे का टॉपिक आपका क्लियर नहीं होगा। और जो मेरा पढ़ाने का तरीका है, जो हम जीरो से स्टार्ट करके हर उस टॉप लेवल तक के सवालों को हम डिस्कस करेंगे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं लाइंस एंड एंगल। तो कॉपी पेन निकाल चुके हैं आप, और लाइंस एंड एंगल हेडिंग लगाइए। और जो हम स्टार्ट करेंगे लाइंस एंड एंगल में, वह स्टार्ट करेंगे पॉइंट से। पॉइंट यानी बिंदु जो स्टार्ट होता है, पॉइंट। रेखा और कोण, रेखा और कोण एकदम बेसिक से स्टार्ट करें दोस्त, इसलिए टेंशन नहीं लेना है। लाइंस आप कभी पढ़े नहीं पढ़े उससे कोई दिक्कत नहीं। लाइंस एंड एंगल, रेखा और कोण। और रेखा और कोण में जो हम डिस्कस करने वाले वह करने वाले हैं पॉइंट से। पॉइंट, पॉइंट जिसको आप बोलते हो क्या, बिंदु। भाई पॉइंट थोड़ा अच्छा लगता है सुनने में, बिंदु थोड़ा बिंदु, तो पॉइंट। अब देखो पॉइंट के बारे में अगर हम बात करें, क्योंकि पॉइंट क्या होता है तो ऐसे ही क्लियर है। पॉइंट जिसकी ना तो कोई लेंथ होगी ना तो ब्रेथ होगी, ना तो उसका लेंथ होता है ना तो उसका डायमेंशन होता है, ना तो उसका लेंथ होगा ना तो उसका ब्रेथ होगा,
तो जब लेंथ और ब्रेथ होगा ही नहीं तो ना तो हम उसका एरिया निकाल सकते हैं ना तो हम उसका पेरीमीटर निकाल सकते हैं। यही होता है पॉइंट। बोलो बात क्लियर या नहीं क्लियर? उसके बाद अगर हम बात करें पॉइंट से, देखो सारे चीज का निर्माण पॉइंट से ही हुआ है। जैसे अगर हम बात करें कि यदि हम किसी पॉइंट को एक तरफ एक्सटेंड कर दें, क्या कर दें? अगर हम किसी पॉइंट को एक तरफ एक्सटेंड कर दें, ठीक है दोस्त, तो वह क्या कहलाएगा? रे फॉर किरण। किरण। यदि हम किसी पॉइंट को एक तरफ एक्सटेंड कर दे, बढ़ा दे एक तरफ, तो वह क्या हो जाएगा भाई? रे हो जाएगा, किरण हो जाएगा। और अगर हम किसी पॉइंट को, पॉइंट यानी बिंदु को अगर दोनों तरफ एक्सटेंड कर दें, देखो दोस्त दोनों तरफ एक्सटेंड कर दें, तो अगर हम किसी पॉइंट को दोनों तरफ एक्सटेंड कर दें तो वह कहलाएगा रेखा। रेखा फॉर लाइन। बोलो बात समझ में आ रहा है, हाँ या ना? रेखा फॉर लाइन। अब देखो अगर हम किसी रेखा को, जैसे रेखा हुआ, कुछ हद तक जाकर रोक दें, मतलब एक तरह से बोल सकते हैं कि रिस्ट्रिक्शन लगा दे, जैसे ए बी, हमने इस पे कुछ हद तक जाकर रोक दिया, रिस्ट्रिक्शन लगा दिया, तो ये जो होगा ना, ये हो जाएगा लाइन सिगमेंट। लाइन सिगमेंट। देखो भाई ये सारे टर्म इसलिए पढ़ना जरूरी है क्योंकि आगे के जो भाषा वाला सवाल होगा, लैंग्वेज वाले जो सवाल होंगे, उसमें इन सारे टर्म का यूज होगा, इन सारे वर्ड का यूज होगा। तो पहले ही बता चुके कि किसी भी चीज का बेसिक जानकारी यानी आप तभी आप बड़े बड़े सवालों को बना सकते हो जब तक आपका उसका पे बेसिक पे कमांड हो, इसलिए ये सब पढ़ना जरूरी है। लाइन सेगमेंट को हम क्या बोलते हैं? रेखाखंड। अब ये नहीं कि आपसे ये पूछेगा कि रेखाखंड क्या है, लेकिन हाँ बेसिक है। फिर से सुनो, पॉइंट जिसकी ना तो लेंथ होती है ना तो डायमेंशन होती है, तो जब लेंथ और डायमेंशन होगी नहीं तो ना तो हम उसका एरिया निकाल सकते हैं ना तो उसका हम पेरीमीटर निकाल सकते हैं। रे, तो यदि हम किसी पॉइंट को एक तरफ बढ़ा दें तो रे कहलाएगा। अब क्या है? लाइन, तो अगर हम किसी पॉइंट को दोनों तरफ एक्सटेंड कर दें तो वह लाइन कहलाएगा। अब क्या भाई? रेखा यानी लाइन सेगमेंट, तो यदि हम किसी लाइन को कुछ हद तक जाकर रोक दें तो ये जो पार्ट होगा ए बी, वही क्या होगा भाई? लाइन सेगमेंट, रेखाखंड होगा। बोलो यहां तक बात क्लियर? और कॉपी करते जाइएगा सब, स्क्रीन वीडियो को पॉज करके भी आप कॉपी कर सकते हैं, ठीक है? अब यहां देखो, यहां तक तो बात क्लियर है। अब कुछ कुछ बात और आएगा जब हम आगे पढ़ेंगे, अब एकदम बेसिक है, यहां से सवाल नहीं बनने वाला, लेकिन यहीं से शुरुआत होता है। अब बात आता है कोलिनियर पॉइंट। कोलिनियर पॉइंट, संरेख बिंदु, ये सब टर्म का यूज होगा। संरेख बिंदु, संरेख बिंदु। तो यदि किसी रेखा पे, यदि किसी लाइन पे, यदि किसी एक ही लाइन पे 3 या 3 से अधिक बिंदु स्थित हो, क्या बोल रहे भाई? यदि किसी लाइन पे, ये लिखते जाइएगा दोस्त, यदि किसी लाइन पे 3 या 3 से अधिक बिंदु स्थित हो तो वह क्या कहलाएगा भाई? कोलिनियर पॉइंट कहलाएगा, संरेख बिंदु कहलाएगा। बोलो बात क्लियर? तो यहां तक इसको भी आप लिखते चलिएगा, ठीक है? उसके बाद नेक्स्ट आता है भाई कॉनकरेंट लाइन। कॉनकरेंट लाइन, कॉनकरेंट लाइन, संपाती रेखा, संपाती रेखा। अब देखो भाई संपाती रेखा क्या होता है? यदि किसी 3 या 3 से अधिक पॉइंट, 3 या 3 से अधिक मतलब रेखा, 3 या 3 से अधिक रेखा यदि किसी सिंगल पॉइंट से पास करे, 3 या 3 से अधिक रेखा यदि किसी सिंगल पॉइंट से पास करे तो क्या कहलाएगा भाई? कॉनकरेंट लाइन। बोलो बात समझ में आ रहा है? कॉनकरेंट लाइन क्या होता है? यदि 3 या 3 से अधिक रेखा किसी सिंगल पॉइंट से पास करे तो ये कहलाएगा कॉनकरेंट लाइन। तो ये सारे टर्मिनोलॉजी का हम यूज करेंगे आगे, तो ये सब लिखते जाइएगा। कॉनकरेंट लाइन क्या है हम लिखा नहीं रहे, आप खुद से कर लीजिएगा, हम बोलते जा रहे हैं कि यदि 3 या 3 से अधिक रेखा किसी सिंगल पॉइंट से गुजरे तो वह कहलाएगा कॉनकरेंट लाइन। अब बात आता है कि लाइंस और एंगल में क्या एक लाइन कोई एंगल का निर्माण कर सकता है दोस्त? बोलो, क्या एक लाइन कोई एंगल का निर्माण कर सकता है? आप बोलोगे हाँ सर, एक लाइन एंगल का निर्माण करता है। जैसे
एक लाइन एक सरल रेखा पे कितना का कोण बनता है? 180 डिग्री का कोण बनता है, सबको पता है। एक सरल रेखा पे कितना का कोण बनता है भाई? 180 डिग्री का कोण बनता है। उसी तरह यदि हम बात कर लें देखो 180 डिग्री के कोण को हम रिजु कोण भी बोलते हैं, ध्यान रखना भाई, रिजु कोण भी बोलते हैं हम इसको, रिजु कोण, ठीक है, रिजु कोण, ठीक है, जिसको हम सप्लीमेंट्री एंगल भी बोलते हैं, नहीं संपूरक कोण भी बोला जाता है, संपूरक कोण, यानी संपूरक कोण नहीं बोल सकते, संपूरक कोण को ऐसे बोलते हैं, सॉरी, कि जिन दो कोणों का मापों का योगफल संपूरक जिन दो कोणों का मापों का योगफल 180 डिग्री हो उसी को हम बोलते हैं संपूरक कोण, ठीक है। लेकिन हाँ, एक सरल रेखा के कोण को हम क्या बोलते हैं भाई? रिजु कोण बोलते हैं, ठीक है। अब आइए आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम बात करें कि कोई दो रेखा, जैसे दो रे, एक रे ये है और एक रे ये है, तो इन दो रेखा यानी दो रे के बीच जो कोण बनेगा, चाहे रे को हम कितनों भी एक्सटेंड कर दें, चाहे हम रे को कितना भी बढ़ा दें, तो इस कोण पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये कोण उतना ही होगा। बोलो बात समझ में आ रहा है? मतलब हम इसको कितनों भी बढ़ा दें, इसको हम कितना भी एक्सटेंड कर दें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ये थीटा है तो ये थीटा ही रहेगा, ठीक है। तो ये चीज भी आप ध्यान में रखना। देखो हम काफी बेसिक से शुरुआत कर रहे हैं। अब बात आता है कुछ टाइप्स ऑफ एंगल, ठीक है भाई, टाइप्स ऑफ एंगल के बारे में जानते हैं कि टाइप्स ऑफ एंगल में क्या क्या बात आता है। तो जैसे बात कर ले अगर हम टाइप्स ऑफ एंगल का, थोड़ा सा फास्ट है लेकिन आपका बेसिक है इसलिए फास्ट है। टाइप्स ऑफ एंगल, टाइप्स ऑफ एंगल, टाइप्स ऑफ एंगल में अगर हम बात करें तो पहला अगर हम बात करते हैं तो आता है एक्यूट एंगल। एक्यूट एंगल भाई क्या बोलते हैं इसको? न्यून कोण बोलते हैं। एक्टिव होना, सब एक्टिव रहना, एकदम ध्यान से देखते जाओ, यानी कि सुस्त पड़ जाओ, एकदम एक्टिव रहो, क्योंकि आप लोग सुस्त हो गए हैं इतना दिन घर पे रह के, और घर पे रहना भी जरूरी है, क्योंकि यदि घर पे हैं तो ही आप सुरक्षित हैं, इसलिए थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखिए। और अभी टाइम है कि आप थोड़ा घर पे रह के अपना देशभक्ति दिखाने का थोड़ा सा है कि अपने का सुरक्षा अगर आपको करना है तो आपको घर पे ही रहना है। तो एक्यूट एंगल के बारे में थोड़ा सा हम बात करें तो एक्यूट एंगल वह एंगल जो 90 डिग्री से कम हो, यानी 90 डिग्री से कम हो, यानी 0 और 90 के बीच। मान लो ये एंगल, मान लो ये एंगल x, तो अगर ये 0 और ये 90, तो 90 डिग्री से लेस देन, यानी जो एंगल 90 डिग्री से कम हो, यानी x इज लेस देन 90 डिग्री, 90 डिग्री से कम जो हो एंगल, वही क्या कहलाता है भाई? एक्यूट एंगल कहलाता है। यानी जिस एंगल का मान 90 डिग्री से कम हो वह कहलाएगा एक्यूट एंगल, न्यून कोण कहलाएगा। अब क्या होता है न्यून कोण, एक्यूट एंगल। अब इसी में हम बात करते हैं, आता है राइट एंगल। ये सब देखो पढ़ना इसलिए जरूरी है ताकि आपका आगे राइट एंगल, राइट एंगल जिसको हम बोलते हैं समकोण। क्या बोलेंगे दोस्त? समकोण। तो 90 डिग्री के एंगल को बोलते हैं समकोण, राइट एंगल, यानी इसमें मान लो ये थीटा, तो थीटा इज 90 डिग्री, दिस इज कॉल्ड राइट एंगल, ठीक है। अब आपका बात करते हैं कि ऑब्ट्यूज एंगल, ऑब्ट्यूज एंगल यहां पे आ जाएगा ना, ऑब्ट्यूज एंगल यहां आएगा, ऑब्ट्यूज एंगल, ऑब्ट्यूज एंगल, ठीक है। ऑब्ट्यूज एंगल आ रहा है ना यहाँ पे, ऑब्ट्यूज एंगल, ऑब्ट्यूज एंगल को हम बोलेंगे अधिक कोण, अधिक कोण। इसमें क्या होगा कि इसमें यहां पे बना लें, इधर मिटा दें, आप कॉपी कर लिए होंगे, यहां पे दिखाते हैं ऑब्ट्यूज एंगल के बारे में। ऑब्ट्यूज एंगल क्या होगा? अधिक कोण। देखो भाई अधिक कोण, ऑब्ट्यूज एंगल, तो वैसा कोण ऐसे बना लो, वैसा कोण जो 90 डिग्री से बड़ा हो लेकिन 180 डिग्री से छोटा हो। मतलब
ऑब्ट्यूज एंगल में क्या होगा कि 90 से बड़ा होगा, लेकिन यानी जो थीटा होगा वह 90 से तो बड़ा होगा, लेकिन 180 से क्या होगा, छोटा होगा। यानी थीटा 90 और 180 के बीच लाई करेगा। आप बोलोगे सर ये सब भी सवाल पूछा जाता है भाई, तो ये सब कंडीशन पे सवाल डायरेक्ट पूछ लिया गया है सीटेट वगैरह के पेपर में, तो कभी कभी ये सब भी सवाल पूछा जाता है छोटा छोटा एग्जाम। तो हम हर एग्जाम को कवर कर रहे हैं। उसके बाद जो आता है, एक तो आप समझ गए सरल रेखा का एंगल। अब जो काम का बात है जिससे सवाल पूछा जाता है ज्यादातर, वह है संपूरक कोण और पूरक कोण। पूरक कोण, पूरक कोण, पूरक कोण कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल लिखते जाओ भाई, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बोल भी रहे हैं और आवाज सही से जा रहा होगा, माइक लगाया हुआ। तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल में क्या होता है भाई, तो जिन दो कोनों का, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, तो जिन दो कोनों का मापों का योगफल, मान लो ये मान लो x1 है, ये मान लो x2 है, तो x1 प्लस x2 बराबर 90 डिग्री। तो जिन दो कोनों का मापों का योगफल 90 डिग्री हो तो वह क्या कहलाएगा भाई, पूरक कोण कहलाएगा। अब आप बोलोगे सर इस पे बहुत सारा सवाल पूछा जाता है पूरक कोण पे, पूरक कोण पे बहुत सारा सवाल आता है। उसके बाद आता है संपूरक कोण, यानी कंप्लीमेंट्री के बाद आता है सप्लीमेंट्री एंगल। इस पे सवाल आता है दोस्त, इसलिए ध्यान रखना इस बात को। तो सप्लीमेंट्री एंगल क्या है, सप्लीमेंट्री एंगल संपूरक कोण, सप्लीमेंट्री एंगल संपूरक कोण, संपूरक कोण मेंट्री एंगल। देखो संपूरक कोण में क्या होता है, सप्लीमेंट्री एंगल में होता क्या, तो सप्लीमेंट्री एंगल में होता है कि मान लो कि जिन दो कोनों का मापों का योगफल, ध्यान से समझना, जिन दो कोनों का मापों का योगफल x1 प्लस x2 बराबर 180 डिग्री हो। तो आपने क्या जाना, कंप्लीमेंट्री एंगल में क्या जाना कि जिन दो कोनों का मापों का योगफल 180 डिग्री हो तो वह क्या कहलाएगा भाई, कंप्लीमेंट्री एंगल कहलाएगा। और सप्लीमेंट्री एंगल कहलाएगा। और कंप्लीमेंट्री एंगल के बारे में आपने क्या जाना, तो जिन दो कोनों का मापों का योगफल 90 डिग्री हो तो वह कंप्लीमेंट्री एंगल कहलाएगा। तो पूरक कोण कंप्लीमेंट्री एंगल, संपूरक कोण सप्लीमेंट्री एंगल। तो सप्लीमेंट्री एंगल में जिन दो कोनों का मापों का योगफल 180 डिग्री। अब आप बोलोगे सर इस पे क्या सवाल पूछा जाता है, देखो भाई इस पे अगर हम बात करें सवाल का, तो इस पे जो सवाल पूछा जाता है वह पूछा जाता है कि मान लो 45 डिग्री, आपसे पूछेगा 45 डिग्री का पूरक कोण बताओ क्या होगा। तो आपको पता है जिन दो कोनों का मापों का योगफल 90 डिग्री हो वह पूरक कोण होता है। तो आप क्या करोगे, 90 में से 45 घटा दोगे तो क्या हो जाएगा भाई, ये 45। आपसे पूछ देगा 60 डिग्री का पूरक कोण बताओ, तो 60 डिग्री एक दिया होगा, उसका पूरक चाहिए, तो 90 में से 60 घटा दोगे तो आपका क्या आ जाएगा, 30 आ जाएगा। यानी हम ये बताना चाह रहे हैं कि मान लो एक कोण थीटा है तो इसका पूरक कोण क्या होगा, तो 90 माइनस थीटा, ठीक है। इसी तरह यहां पे कि एक कोण थीटा है तो इसका संपूरक कोण क्या होगा, तो 180 माइनस थीटा। अब मान लो थीटा की जगह पे कुछ भी दे दिया, जैसे बोल दिया कि थीटा की जगह पे यहाँ पे दे दिया कि थीटा जो है वह 60 डिग्री है, 20 डिग्री है, 150 डिग्री है। अब इसका बताओ कि इसका संपूरक कोण क्या होगा, तो घटा दोगे 180 माइनस 60 120, 180 माइनस 20 तो क्या हो जाएगा भाई, इस 20 डिग्री का संपूरक बताओ तो क्या हो जाएगा 160, फिर 180 माइनस 150 तो क्या हो जाएगा 30। तो कुछ भी आप निकाल सकते हैं। अब आप बोलोगे सर इतना आसान सवाल पूछेगा तो आराम से कर लेंगे, लेकिन देखो इसमें भी सवाल अच्छा बनाता है, ठीक है। तो इतना आप कॉपी कर लिए होंगे। तो आइए आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं कि इस पे और स्टैंडर्ड टाइप का सवाल क्या पूछा जाता है, पूरक और संपूरक पे जो सवाल और क्या पूछा जाता है। तो आइए उस पे हम बात करते हैं। तो पूरक और संपूरक के बारे में भी आपने देखा कि सप्लीमेंट्री एंगल यानी संपूरक कोण और कंप्लीमेंट्री एंगल यानी पूरक कोण। और सप्लीमेंट्री के बारे में आपने जाना कि जिन दो कोनों का मापों का योगफल कितना डिग्री हो भाई, 180 डिग्री हो तो वह क्या कहलाएगा, तो वह कहलाएगा संपूरक कोण। और जिन दो कोनों का मापों का योगफल 90 डिग्री हो क्या कहलाएगा, पूरक कोण कहलाएगा। अब आप बोलोगे सर इस पे क्या सवाल स्टैंडर्ड टाइप का बना सकता है। अभी हम बेसिक सवाल देखें, अब स्टैंडर्ड टाइप का सवाल इसमें क्या बना सकता है। तो आइए देखते हैं कुछ क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछा गया, हम लेते हैं। तो क्या पूछा गया है देखिए। तो इसमें जो पहला जो सवाल है जो हम लेते हैं, जैसे मान लो पहला क्वेश्चन अगर हमने ले लिया, पहला जो सवाल है ध्यान से देखना और बनाना, पहले आप ट्राई करना खुद से। क्वेश्चन है
यदि कोई कोण पूरक का 4 गुना है तो कोण ज्ञात करो। ठीक है, यहां तक तो आ ही रहा होगा। तो यदि कोई, वहां तक आ रहा है ना, तो यदि कोई कोण पूरक का 4 गुना है तो कोण ज्ञात करो। देखो भाई, यदि कोई कोण पूरक का 4 गुना है, यदि कोई कोण पूरक का 4 गुना है तो कोण बताओ क्या होगा। तो पहला बात तो आप क्या कर सकते हो, यदि कोई कोण अपने पूरक का 4 गुना है तो मान लो वह कोण, माना कि कोण, एकदम ध्यान से देखना, क्वेश्चन आपके सामने है, कोण माना कि एंगल, कोण बराबर आपने मान लो थीटा। अब ये पूरक इसका क्या होगा, तो इसका पूरक अभी हम बताएं, जिन दो कोणों का मापो का एक फल 90 डिग्री होगा, पूरक होगा। इसका पूरक कोण क्या होगा, 90 माइनस थीटा। अब बोल रहा है ये जो कोण है ना वो अपने पूरक का 4 गुना है, तो ये कोण यानी जो थीटा है वो अपने पूरक का, यानी पूरक इसका 90 माइनस थीटा का, इसका 4 गुना है। तो आप बोल रहे बताओ ये थीटा क्या होगा, निकाल लो, यहां से सॉल्व कर लो। ये थीटा हो गया, ये हो गया 360 माइनस 4 थीटा, ये थीटा इधर आएगा तो थीटा, और ये माइनस 4 थीटा इधर आया तो प्लस 4 थीटा, तो हो गया 5 थीटा इक्वल टू 360। अब यहां से काट लो, 5 छक 30, 5 से काट दिए, 5 छक 30, 6 आपका 5 सत्ते 35, 5 सत्ते 35, 5 दूना 10, थीटा बराबर कितना डिग्री, 72 डिग्री, और 72 डिग्री सवाल का क्या होगा, आंसर होगा। तो आप कॉपी करिए। आइए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, इसको आप कॉपी कर लें जल्दी से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके सामने है, ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम तब तक इसको मिटाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 72 डिग्री, दिस इज आंसर। अब देखो इसी टाइप का और क्या सवाल बना सकता है इसमें, तो 72 डिग्री सवाल का आपका आंसर हो गया। इसी टाइप से और क्या सवाल बना सकता है, ठीक है, तो इसका कोण बोला तो इसका कोण हो गया 72 डिग्री। अब बोलेगा कि इसका पूरा कोण क्या होगा। देखो भाई, ये कोण तो आपने 72 डिग्री निकाला, आप बोल दे इसका पूरा कोण कितना होगा, दूसरा कोण क्या होगा, तो आप बोलोगे 90 माइनस 72, तो 90 में से 72 गया, कितना आएगा, 18 डिग्री। ठीक है, तो आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसका है, नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें आप क्या कर सकते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, में नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मिनट, हाँ मिल गया। अब देखो नेक्स्ट सवाल इसमें आ सकता है, देखो ध्यान से, बोल रहा है पूरा कोण में एक कोण 45 डिग्री है तो दूसरा कोण ज्ञात करो। तो ये तो बहुत आसान सवाल है, ये पूछा हुआ आप ही के एग्जाम में, पूरक कोण में एक कोण 45 है तो दूसरा कोण बताओ। तो क्या बताना है भाई, पूरक कोण में एक कोण 45 है तो दूसरा बताना है ये क्वेश्चन। तो पूरक कोण जिन दो कोणों का मापो का 90 डिग्री, वही तो पूरक कोण होता है। तो 90 में से 45 घटा दो तो 45। बहुत आसान और इजी सवाल है, और आप बोलोगे सर ये सब चीज आपको आता है, लेकिन धैर्य रखना, हम आगे हर उस टॉपिक को डिस्कस करेंगे क्योंकि शुरुआत यहीं से होता है कोई भी चीज का। तो आइए आगे देखते हैं। अगला सवाल है, यदि दो संपूरक कोण, ध्यान से देखो भाई, सवाल लिखते जाते हैं। अगला सवाल है, देखो आसान है तो थोड़ा सा फास्ट हो सकता है। यदि दो संपूरक कोण 7x प्लस 58 डिग्री और 16x प्लस 53 डिग्री है, तब 5x का मान ज्ञात करो। देखो भाई पहले खुद से ट्राई करो, क्वेश्चन क्या है। तो यदि दो संपूरक कोण, देखो भाई दे रखा है दो संपूरक कोण 5x प्लस 58 और 16x प्लस 53 है, तो 5x का मान निकालना है भाई। क्या निकालना है, 5x का मान, यहां दिख रहा है ना 5x, देखो 5x का मान बताना है कि 5x का मान क्या होगा।
तो आइए देखते हैं 5x का मान कैसे निकलेगा। तो इन दो संपूरक है, तो संपूरक कोण के बारे में पहले अभी हमने बताया क्या होता है, जिन दो कोणों का मापों का फल 90 डिग्री हो। ठीक है, यहां नहीं दिख रहा है तो यहां लिख देते हैं, हमको निकालना है तब 5x बराबर वाट। ठीक है, तो यहां से हम निकालते हैं 7x प्लस 58 डिग्री प्लस 16x प्लस 53 डिग्री बराबर 180। हमने क्यों किया 180? क्योंकि भाई संपूरक के बारे में आप क्या जानते हैं कि जिन दो कोणों का मापों का योगफल कितना डिग्री हो, 180 डिग्री हो, वही क्या कहलाता है, संपूरक कहलाता है। तो यहां से हम x का मान निकाल के 5x का मान निकाल लेंगे आराम से। देखो कैसे निकालेंगे, 7x और 16x कितना हो गया, तो 7x और 16x कितना हो गया, 23x, सही है ना, 23x। और उसके बाद 58 और 53 आप करो तो 111, सही है, 111। उसके बाद यहां से आपका 180, तो 23x बराबर 180 माइनस 111, तो 180 में से 111 गया भाई, कितना हो जाएगा बोल दो, तो 180 माइनस 111 आप करोगे तो यहां से आपका आ जाएगा 9। ठीक है, 6, तो 69, तो यहां से x का मान 2 बार में कट जाएगा, सॉरी 23 यानी x का मान आ गया कितना, 3। तो x का मान 3 आ गया। अब आपसे बोल रहा है 5x का मान बताओ, तो 5 गुना 3, 5x का मान कितना हो जाएगा, 15 डिग्री। तो दिस इज आंसर 15 डिग्री। ठीक है, तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं। अब नेक्स्ट सवाल, तो नेक्स्ट सवाल आपके सामने है 50 आपका आ गया 15 डिग्री हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बोल रहा है दो पूरक कोणों का अनुपात। देखो भाई आसान आसान सवाल है, थोड़ा फास्ट करो। तो बोल रहा है दो पूरक कोणों का अनुपात। ठीक है दोस्त, देखते जाओ, दो पूरक कोणों का अनुपात। नेक्स्ट सवाल, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में है कि दो पूरक कोणों का अनुपात, दो पूरक कोण का अनुपात। देखो भाई सब लोग को कॉपी पे निकाल के बैठना है। ठीक है, आज फर्स्ट क्लास है तो आज नहीं निकाल के बैठेंगे, लेकिन कल से एकदम तैयार होकर बैठिए। ठीक है, तो दो पूरक कोण का अनुपात 11:19 है। दोनों कोणों का मान ज्ञात करो। सही है, तो देखो भाई दो पूरक कोण, क्वेश्चन है आपके सामने कि दो पूरक कोणों का अनुपात 11:19 है, तो दोनों कोण का मान बताओ क्या होगा। एकदम आसान और एकदम इजी सवाल है। देखिए भाई सबसे पहले तो दो पूरक कोण का अनुपात 11:19 है, तो आप क्या जानते हैं पूरक कोण के बारे में। इसको मान लो ये 11x, इसको मान लो भाई ये 19x, और आपको क्या मालूम है इसके बारे में, पूरक कोण के बारे में, जिन दो कोणों का मापों का योगफल कितना डिग्री बोलो, 90 डिग्री। तो 11x प्लस 19x बराबर 90। तो यहां से करोगे 11x प्लस 19x कितना हो जाएगा दोस्त, तो हो जाएगा कितना, 11x और 19x हो जाएगा आपका 20x, 20x है ना, 30x बराबर, तो यहां से x का मान आ गया 3। अब जैसे x का मान 3 आ गया, आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है दोस्त, आपसे पूछ रहा है कि कोण बताओ क्या होगा, तो दोनों कोण का मान बताओ। तो ये 11x, तो x का मान निकल चुका है, 11 गुना 3 रख दो 33, पहला कोण 33 हो जाएगा। दूसरा 19 गुना 3 रख दो, 19 तिया 57 हो जाएगा। बोलो बात सही है। तो यहां तक तो आपको समझ में आ रहा है, एक कोण 33 डिग्री हो गया, दूसरा कोण 57। देखो भाई डिग्री छूट जा रहा है तो आप समझिए ना, डिग्री होगा, एंगल हम निकाल रहे हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, तो हम कॉपी करते जाइए, पॉज करके आप कॉपी कर सकते हैं, इसलिए हम तुरंत मिटा रहे हैं। अब देखो नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। ठीक है, मजा आ रहा है। ठीक है, एकदम ध्यान से देखते जाओ। नेक्स्ट सवाल आपके सामने है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखो ये अच्छा सवाल है थोड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शायद अभी तक 5 क्वेश्चन करा चुके हैं, 5वां क्वेश्चन देख लो। ये 4 क्वेश्चन करा चुके हैं, 5वां क्वेश्चन बोल रहा है कोण Q1 और Q2 पूरक है। बोल रहा है Q1 अपने संपूरक का 9/11 गुना है। ठीक है, तो Q2
Q2 का मान क्या होगा। ठीक है, देखो भाई बोल रहा है कोण Q1 और Q2 पूरक है, तो आप बताओ भाई Q1 और Q2 बोल रहा है पूरक है, ठीक है पूरक है, तो बोल रहा है Q1 अपने संपूरक का 9/11 गुना है, तो बोल रहा है Q2 का मान क्या होगा। देखो भाई Q1 अपने संपूरक का, तो Q1 जो है वो अपने संपूरक का, तो Q1 और Q2 दो कोण है और ये पूरक है खुद। अब बोल रहा है जो Q1 है वो अपने संपूरक का 9/11। देखो ये वाला लाइन को पढ़ना कि Q1 अपने संपूरक का 9/11 गुना है। ठीक है, तो Q1 अपने संपूरक का, संपूरक यानी हम पहले ही टर्म बता चुके हैं, संपूरक यानी सप्लीमेंट्री एंगल, तो Q1 जो है वह अपने संपूरक का सप्लीमेंट्री एंगल का 9/11 गुना है, तो Q1 इसका 180 माइनस Q1 होगा, इसका सप्लीमेंट्री एंगल, Q1 का सप्लीमेंट्री एंगल क्या होगा 180 माइनस Q1, इस 180 माइनस Q1 का 9/11 गुना है। अब यहां से जब आप इसको सॉल्व करोगे, एक और बात बोला कि Q1 Q2 क्या है, पूरक है, मतलब Q1 प्लस Q2 बराबर 90 डिग्री है, क्योंकि पूरक कोण जिन दो कोणों का मापो का एक फल 90 डिग्री हो। इतना बात समझ में आ रहा है। अब देखो, अब यहां से अगर हम सॉल्व कर दें तो सवाल में क्या पूछ रखा है, सवाल में पूछ रहा है कि Q2 का मान बताओ, सवाल में पूछ रहा है कि Q2 का मान बताओ। तो यहां से हम आराम से Q2 का मान निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं Q2 का मान, तो सबसे पहले तो आप यहां से सॉल्व कर लो कि Q1 बराबर यहां से काटोगे तो इधर कर लो 11, ये 11 इधर आ गया, 11 Q1 और ये 162 0 और माइनस 9 Q1, ये इधर आ गया तो ये प्लस हो जाएगा 20 Q1 बराबर इतना, ये 0 से 0 कट गया, यहाँ से काट लेना, तो यह हो गया 2 8 81। Q1 का मान आ जाएगा भाई 81 डिग्री। तो Q1 का मान जैसे ही 81 डिग्री आया, आपसे Q2 का मान बोला, तो Q2 बराबर क्या आ जाएगा 90 माइनस Q1। आप बोलोगे सर ये 90 क्यों किया, तो दोस्त सवाल में लिखा हुआ है कि Q1 और Q2 जो है वह क्या है, पूरक है, तो इसीलिए Q2 का मान हमने यहां से निकाल दिया। ठीक है, Q2 का मान क्योंकि पूरक है तो दोनों का मान 90 डिग्री होगा, तो Q2 बराबर 90 माइनस Q1, तो 90 माइनस 81 बराबर 9 डिग्री। इस सवाल का क्या होगा, आंसर होगा। कॉपी कर लें इसको। आइए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। तो नेक्स्ट सवाल आपके सामने है, ठीक है, 9 डिग्री होगा आंसर, कॉपी कर लिए। तो नेक्स्ट सवाल देखो, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, ये अच्छा सवाल था थोड़ा बहुत। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट भाई नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रखा है, क्या लेते हैं, बोल रहा है Q1, क्वेश्चन अगला, Q1 और Q2, Q1 और Q2 संपूरक कोण है। संपूरक कोण है और Q2 अपने पूरक का, अपने पूरक कोण का, ठीक है, अपने पूरक कोण का, Q2 अपने पूरक कोण का बोला 3/7 गुना है। ये भी वही सवाल है शायद, थोड़ा सा अंतर है, गुना है। तब आपसे निकालने बोल रहा है, तब इस बार आपसे पूछ रहा है Q1 क्या होगा। ठीक है भाई, इस बार पूछ रहा है Q1 क्या होगा। ध्यान से देखो कि आपसे पूछ रहा है Q1 क्या होगा। ठीक है, तो Q1 हम निकालते हैं और सभी सवाल है, लेकिन पहले इसको देख लेते हैं। तो आपसे पूछ रहा है सर Q1 क्या होगा, तो निकालो। पहले तो बोला Q1 और Q2 संपूरक है, तो Q1 प्लस Q2 का जो मान होगा बताओ कितना होगा, 180 डिग्री। क्यों होगा, क्योंकि सवाल पढ़ लो एक बार कि Q1 और Q2 संपूरक कोण है और Q2 अपने पूरक कोण का 3/7 गुना है। ठीक है, तो आपसे Q1 पूछ रखा है। ठीक है, ध्यान से समझो। तो पहला वाला लाइन से क्या हुआ कि पहला वाला लाइन बोला कि Q1 और Q2 जो है वह संपूरक है, मतलब Q1 प्लस Q2 180 डिग्री होगा। उसके बाद क्या बोला, उसके बाद दूसरा वाले लाइन में बोला कि जो Q2 है
वह अपने पूरक का, तो Q2 का पूरक क्या होगा, 90 माइनस Q2 होगा, क्योंकि वही होता है जिन दो कोणों का मापों का योगफल 90 डिग्री हुआ क्या कहलाता है, पूरक कोण कहलाता है। तो Q2 का पूरक क्या होता है, 90 माइनस Q2। अभी हम बताएं कि थीटा है एक कोण, तो इसका पूरक कोण क्या होगा, तो 90 माइनस थीटा होगा। वही सेम बात यहाँ पे हम समझा रहे हैं आपको, ठीक है। तो यहाँ से देखो, तो ये जो Q2 है वह अपने पूरक कोण का 3/7 गुना। अब यहाँ से भाई आराम से हम Q2 का मान निकाल सकते हैं, तो Q1 का मान आराम से आ जाएगा। यहाँ से जाएगा 7Q2, ये Q है, और ये हो गया 9 तिया 27 270 माइनस 3Q2, और ये 3 इधर आ गया तो 10Q2 बराबर 270। ये शून्य से शून्य कट गया, Q2 का मान आ गया कितना डिग्री, 27 डिग्री। अब जैसे ही Q2 आ गया तो आप यहाँ से रख सकते हैं, ये कहाँ से आया, तो सवाल में पहले ही बोल दिया कि Q1 और Q2 क्या है, संपूरक कोण है। तो यहाँ से आप रख दो आराम से कि Q2 जो होगा, ठीक है, ध्यान से देखो, Q2 जो होगा वह कितना, भाई Q2 निकाल चुके, Q1 जो होगा वह क्या हो जाएगा, 180 माइनस Q2 होगा। बोलो बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब यहाँ से 180 माइनस Q2 कितना लाए हैं, 27, तो 180 में से 27 जाएगा तो निकाल लो कितना आ जाएगा। तो यहाँ से निकालोगे 10 3, यहाँ से करो तो 7 में 2 5, तो 153। इस सवाल का क्या होगा, आंसर होगा, ठीक है। तो यहाँ तक बात क्लियर है। अब नेक्स्ट सवाल भी कर सकते हैं, ठीक है, इसी टाइप से सवाल है, ये आराम से बन जाएगा। तो ये कुछ बेसिक बात था, और आज का क्लास हम बेसिक देखिए, अब जो भी सवाल है इसी टाइप का है तो आप आराम से बना सकते हैं, ठीक है। और इसके लिए हम प्रैक्टिस के लिए आपके ग्रुप में क्वेश्चन डाल देंगे। तो आज जस्ट शुरुआत हमने किया, जो काफ़ी बेसिक था। ये सब आपके एग्जाम में एक आध सवाल पूछा जाता है, और 1 या 2 सवाल का भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। और किसी भी चीज़ का शुरुआत बेसिक से होता है, तो एकदम जीरो लेवल से हमने आज स्टार्ट किया क्लास। तो सबसे पहले आप ये करिए कि सबसे पहले जो लाइक नहीं किए पहले लाइक कर लें, ठीक है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर लें, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलाइए। आज तो जस्ट शुरुआत था, तो हमने आज जस्ट स्टार्ट किया क्लास आपका, और कल से हम आगे बढ़ेंगे और हर उस लेवल तक के सवालों को करेंगे जो मेरा पढ़ाने का तरीका है, जैसे आप जानते हैं। तो हमने बेसिक से स्टार्ट किया है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए, घर पे रहिए और पढ़ते रहिए। मिलते हैं फिर, बाय बाय, टेक केयर।